नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, फ्लू, चेस्ट कंजेशन में हमदर्द का जुशांदा बहुत ही अच्छा है। ये दो तरह का आता है, एक जड़ी बूटी वाला और एक इंस्टेंट आता है। इंस्टेंट में भी दो तरह का आ रहा है। ये जो तस्वीर में आप देख रहे हैं ये आ रहा है, एक दूसरा आ रहा है, उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। ये इंस्टेंट चाय में डाल के पीना होता है। और जो जुशांदा जड़ी बूटी वाला है, इसमें जो जड़ी बूटी है उसको पानी में पका के उसका कावा बना के पीना होता है। जिन पेशेंट्स को साइनस है, सारा साल नज़ला ज़ुकाम रहता है, छींके हैं, फ्लू है और रेशा जमा हुआ है छाती में, वो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका कोई नुकसान नहीं है। इसमें सारी जड़ी बूटियाँ होती हैं, हर्ब्स होती हैं, नाब, मलट्ठी, ज़ूफ़ा, इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चा, बूढ़ा, किसी भी उम्र का पेशेंट इसको इस्तेमाल कर सकता है। इसका कोई नुकसान नहीं है, बल्कि ये बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत फ़ायदेमंद है। ये आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है।